headings and then just tell you about the main projects that we are doing. Under the health sector, we have done more than 300 cataract surgeries, absolutely free of charge to the deserving people. Pediatric heart surgery, a big program, which is done free of cost to the patient. They don't have to spend a single five, and in all good and the best hospitals of Mumbai. When the Rotary contributes part of it, we have other fellow organizations who share the part. And our club has done more than 20 pediatric surgeries. All over Mumbai, we have already crossed the figure of 750. So that is recently, just last week, we donated a blood bank and a blood donation van to the remote areas of Jawahar, and this is the first blood bank in that entire district. It will be very helpful. Apart from that, all these medical projects, you can see, I won't go into the details of it. Next, education. Mainly, we have adopted schools near Karjat, 5 villages. We have happy school projects, which you will know under our teach program, you all must be aware of all those things. We have built toilets for girls in more than 150 schools. In the vocational, our club specializes in doing group study exchanges and vocational training teams. And two of our club members have been the leaders of this particular team when we have visited other countries for imparting and capacity building of those particular countries. Next. In the youth, which is a favorite topic for all, we have the International Youth Exchange Program. And all of you all must be aware that among the various youth exchange programs in the world, Rotary International Youth Exchange Program is considered as the safest exchange program. So we are proud to be with that, and generally every year we host one or two foreign students or exchange students. Of course, we have a lot of leadership development seminars. RILA for girls, this is a special. RILA is nothing but Rotary Youth Leadership Awards. So this particular program specifically for girls, we are doing this for the last 5 years. And this year we have labeled it as GIFT, that is Girls Inspired for Tomorrow. So it's again a leadership building training program which we are having after 15 days. Next. Community development, there are a lot of projects to talk about, but we have adopted 5 villages in Karjat, 2 villages in Palghar, where we are trying to do most of the things for that. Toilets, as I told you, we good morning. Good morning. Chief Guest, Vice Chancellor of Sarvabhai Phule Pune University, Dr. Nitin Karmalkar, President of this club, Dr. Jyoti Chowdhury. Seema Reedy, who is the brain behind the whole concept of National Literary Award this year. Club Secretary Dr. Nijan. I know there are too many doctors here. Not all of you are medical. And all of you who have been, if you see the figures in 1990 and 2004, if you see the figures, you are now on the path of educating India. Just imagine 1.2 billion. Indians who are educated and technologically well-versed, technologically adept and skillful in this India, with 1.2 billion technologically adept individuals, can only be Singapore. We are going towards that, we are going beyond that. And hence we are not at all. Chief Guest Dr. Nitin Karmalkar, Vice Chancellor of Pune University, President Jyoti, Literacy Coordinator Dr. Bal, Chairperson Dr. Seema, and the Secretary of Rotary Club. Well, the introduction of Dr. Nitin Karmalkar. Well, he's a good friend of mine for the last 25 years. I used to go to Pune at least twice in a month, whenever he was not the vice chancellor. We used to meet virtually twice in a month.
when he became the Vice Chancellor, it became very difficult to meet because I don't know where is he. He's going to be in Pune, he's in Bombay or somewhere else. But we have worked a lot of projects, not only in Bombay, in Pune or in India, but also in Central Africa. For 2 years, we drove minimum 21 times to Africa for the project. Distinguished Rotarians on the dais, Dr. Bhart Nanda, Dr. Chaudhary, Dr. Jyoti Chaudhary. And most of the time, you may engross with it. There is hardly any dialogue that happens these days at home. Mother doesn't find time because she is serving, father doesn't find time because he is also serving. Both of them come home late 6:30, 7 o'clock in the evening. And then whatever little free time they have, they will be sitting in front of the TV looking at either the news or some series. Sorry. And there is no dialogue that happens. The parents rarely inquire what has happened the whole day with you in the school, what best thing you have learned. And so they don't have that time to inquire about such things. And somewhere then it becomes an eye. Maximum credit goes to the lady who really worked behind and never come in public, and I think today is the first time she is there and she's getting felicitations. Thank you. They look at
विवेक विद्यालय छोड़ेगा। चल वी गो नेक्स्ट रोहित सिंह एसएस विद्यालय हिंदी मीडियम। September, just the teacher's day, two days before time, and in continuation basically the same act. So in which category you are awarding this award? Can you tell us about regarding category? Kis tarah ki category mein award kiya jaye? Ye teachers ko hi award diya ja raha hai ki alag alag kshetra ke? No, they are only teachers coming from all school education, college education, post graduation, from all different basically part of education, sir. Yeah. कैटेगरी क्या है सर अवार्ड्स की थोड़ा सा कुछ शी विल बी द राइट पर्सन टू मिडिल नाउ या किस लेवल में अचीवमेंट में अवार्ड दिया जा रहा है थोड़ा सा वो इलैबोरेट किया दे दो आप। अच्छा ये जो अवार्ड दिया गया है ये हम लोग टीचर्स को दे रहे हैं इवैल्यूएशन क्राइटेरियाज बेस किए थे ऑल ओवर इंडिया के टीचर्स को हम लोगों ने नॉमिनेशंस मंगवाए थे एंड एक इवैल्यूएशन फॉर्म किया गया था उसमें देर वर सम क्राइटेरियाज कि उनका अचीवमेंट्स क्या है उनके लीडरशिप व्हाट यू से क्या उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है सोसाइटी वगैरह को तो इस तरह से कुछ 6 क्वेश्चंस थे जिसके बेसिस पर हमारे जो इवैल्यूएशन टीम है उन्होंने इवैल्यूएट करके टीचर्स को सिलेक्ट किए हुए थे ऑल ओवर इंडिया अराउंड 108 स्कूल्स वर कॉन्टेक्टेड और 45 अवार्ड्स हम लोग दे रहे हैं आज और लोकली हम लोग जो रोटरी इंडिया लिटरेसी मिशन है उसके गाइडलाइंस के आधार पर हम लोगों ने टीचर्स को नॉमिनेट किया था नॉमिनेशंस उनके प्रिंसिपल और स्कूल्स के बच्चे लोगों ने किए हुए थे और बाकी हम लोगों ने जो स्कूल्स नॉमिनेट किए थे परफॉर्मेंस बेस्ड उनके नॉमिनेशंस आए हुए हैं इस तरह से 109 टीचर्स को हम लोग आज फेलिसिटेट कर रहे हैं। ओके सर इस तरह अवार्ड्स ही है खाली तो उसके कारण यह इतना अच्छा ड्यूटी करते एक पैट ऑन द बैक ऑब्वियसली मेक्स हिम रन मोर और बेसिकली इट्स अ चैलेंजिंग वर्ल्ड एंड एजुकेशन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग प्रॉपर एजुकेशन इज गिवन परहैप्स ही वुड बी कंट्रीब्यूटिंग टू द नेशन बिल्डिंग टू द डेवलपमेंट ऑफ नेशन Private because we have seen less monetary facility for the teachers and they have facing a lot of problem in these nowadays. How you see the government providing them good services like PE, they are not getting permanent. Can you tell us about regarding that also? Like teachers conditions of them. Yeah, conditions are worsening, no doubt about it. The number is dwindling every year. The more or less since we have made the education open to the outside players is just not only under the government domain now. So there are private players also. So basically the government is slowly actually making it more or less private based. Okay sir, nowadays most of the corporates complaining that they are not getting a good students like skills there. So what kind of you are doing as a education field you are from, so what are you doing for the students to get more skills? Like they should get a more skill rather than just theory knowledge. रोटरी इंडिया लिटरेसी मिशन ने जो ये शुरुआत की अभियान की वो 100% लिटरेट इंडिया ऐसी शुरुआत की
और हमें 2018 तक या 19 तक 100% लिटरेट करना था, लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि 2018 या 19 तक नहीं हुआ 100%, और 2025 तक हुआ तो भी हमें चलेगा। हमारा जो अभियान है वो शुरुआत में सिर्फ लिटरेसी पर आधारित है, लेकिन इसके बाद जो नेक्स्ट एम्फोसिस आएगा वो स्किलिंग पे आएगा, क्योंकि हम मानते हैं कि सिर्फ नॉलेज इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उसका विजडम यानी प्रैक्टिकल नॉलेज इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। एंड इसलिए आगे, और अभी हमारा चालू हो गया ये, इसका इस पर भी हमारा एम्फोसिस देना चालू हो गया है, वो स्किलिंग इंडिया जो भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का सपना है, कौशल इंडिया, तो उस पर हम काफ़ी तवज्जो दे रहे हैं, काफ़ी एम्फोसिस दे रहे हैं, और उस पर हम काफ़ी काम कर रहे हैं। आपको जान के आश्चर्य होगा कि हम सिर्फ टीचर्स ट्रेनिंग ही नहीं करते, टीचर्स सपोर्ट भी करते हैं, यानी उन्हें ई लर्निंग का भी ट्रेनिंग देते हैं। हमारा महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ और गुजरात गवर्नमेंट के साथ और हरियाणा गवर्नमेंट के साथ रोटरी ने लिटरेसी मिशन का टाइप है, इसके तहत हम क्लोज टू 1 लाख स्कूल्स ई लर्निंग हम करने वाले हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। और हम मानते हैं कि स्किलिंग इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, लिटरेसी ये शुरुआत है इस अभियान की, लेकिन एक्सपीरियंस बहुत अच्छे चीफ गेस्ट जो वाइस खुद वाइस चांसलर हैं पुणे यूनिवर्सिटी के, तो वो खास इस कार्यक्रम के लिए इधर आए, हमारी सीमा नेगी जी जिन्होंने ये कार्यक्रम का पूरा ऑर्गेनाइज किया, और हमारे प्रेसिडेंट डॉक्टर ज्योति चौधरी। तो ये स्कूल हमें अच्छा लगा, हमें लगा कि इधर आएंगे लोग आएंगे और अच्छा खासा प्रोग्राम होगा, क्योंकि देखो सिर्फ अवार्ड देना, इससे मोटिवेट होना नहीं होना वो तो अलग बात है, लेकिन एम्बियंस और इतने अच्छे लोग जब भी आते हैं वो अवार्ड देते हैं, तो मेरे ख्याल से वो इंस्पिरेशन एंड मोटिवेशन बहुत अच्छा होता है इन्हें। और अब चौथा साल है हमारा, 3 साल से हम देख रहे हैं कि जब भी अच्छा एम्बियंस होता है तभी ये टीचर्स काफ़ी मोटिवेट होते हैं, वापस आते हैं हमारे पास कि हमने ये किया हमने वो किया, तो खुद का जो इनका एक्शन है वो भी अच्छी तरह से होता है। तो हमें लगता है कि इवेंट इज ऑल्सो इक्वली इम्पॉर्टेंट एंड कॉज इज ऑल्सो इक्वली इम्पॉर्टेंट, रिजल्ट ऑल्सो हैज टू बी इक्वली इम्पॉर्टेंट। आपका नाम जानना चाहूंगी और आप क्या कहना चाहेंगे इस प्रोग्राम को लेकर, इस अवार्ड को लेकर जो यहाँ पर किया जा रहा है? ओके, आई एम डॉक्टर सीमा नेगी, प्रिंसिपल ऑफ संजीवनी वर्ल्ड स्कूल। जो प्रोग्राम यहाँ पे किया जा रहा है, आई थिंक टीचर्स को सम्मानित करने से बड़ी बात कोई नहीं हो सकती है, क्योंकि अगर आप एक गुरु को सम्मानित करेंगे तो वो गुरु इतना मोटिवेट रहेगा कि उसका रिफ्लेक्शन आपको बच्चों में दिखेगा। जैसे आप जानते हैं इस अवार्ड का नाम है नेशन बिल्डर अवार्ड, और नेशन को कौन बनाता है और नेशन कहाँ बनता है? नेशन को गुरु बनाते हैं और नेशन आपकी क्लासरूम में बनता है। तो गुरुओं के सम्मान से बड़ा कोई सम्मान नहीं हो सकता है। और रोटरी इंडिया को, मेरे ख्याल से रोटरी को इस चीज के लिए हमें धन्यवाद करना चाहिए कि वो इतने शिक्षकों को, और इस बार जैसे हमने इस कार्यक्रम को हम पैन इंडिया लेकर गए हैं, तो अगर हम इतने सारे पैन इंडिया से बुद्धिजीवियों को, इंटेलेक्चुअल्स को एक जगह ला सकते हैं, तो सोचिए अगर ऐसा कार्यक्रम हर जगह हो, हर कोई शिक्षकों का आदर करना, सम्मान करना शुरू करे, तो जो छवि डॉक्टर बालीनांदर ने अभी बताई है कि हम चाहते हैं कि पूरा भारत शिक्षित हो, उसमें शायद देर नहीं लगेगी। 2019 नहीं तो 2020 नहीं तो 21, लेकिन जरूरी है कि हमारा देश शिक्षित हो, उसके लिए शिक्षकों का सम्मान करना बहुत जरूरी है। एज ए प्रिंसिपल स्कूल में अगर कोई भी मोटिवेशन कोई आपके पास आता है, किस अवार्ड हो या फिर कोई और भी प्रोग्राम हो, तो आपका क्या रिएक्शन होता है? आप हर चीज में आपका रुचि होता है कि हाँ बच्चे हो या फिर टीचर हो, उनके लिए इस तरह से प्रोग्राम होने चाहिए स्कूल में? देखिए, हर चीज जो होती है स्कूल में, देयर शुड बी चाइल्ड सेंट्रिक फर्स्ट। पहले बच्चा आता है, उसके बाद टीचर आती है, उसके बाद प्रिंसिपल या कोई भी आता है किसी भी स्कूल में। अगर हमारे टीचर खुश हैं तो हमारे बच्चे खुश होंगे, और अगर हमारे बच्चे खुश हैं तो जो भी लर्निंग हम क्लास में दे रहे हैं दैट विल बी मीनिंगफुल। और हमें बच्चों को सिर्फ ग्रेड्स या मार्क्स के लिए तैयार नहीं करना है, हमें बच्चों को लाइफ के लिए तैयार करना है। इसलिए उनका खुश रहना और खुशी से स्कूल आना, और जो भी वो नॉलेज गेन कर रहे हैं उसको रियल लाइफ में यूज करना बहुत जरूरी है। उसके लिए मोटिवेशन इज रिवॉर्ड और अवार्ड। Infrastructure, it is the school who is promoting it or not, because many of the school in Mumbai, which is a vertical city, might not have the infrastructure, but that inclination should be there that we need to train our children for sports also and academics also, and if we decide on that,
देयर इज नो डर्थ ऑफ आई थिंक प्लेसेस. अगर बच्चे को सीखना है तो उसके लिए जरूरी नहीं है कि हमें स्कूल के पास से एक प्लेग्राउंड चाहिए. हम बच्चों को कहीं भी ले जा सकते हैं. सिर्फ वो लगन होनी चाहिए कि हमें बच्चों को सिर्फ एकेडमिक ओरिएंटेड नहीं बनाना है, हमें बैलेंस करना है बिटवीन स्पोर्ट्स एंड करिकुलम. Eminent tax to the Reliance company. How you see this kind of? I don't want to comment on that, but thing is that basically the projection that was made was by Ambani himself and Mashelkar. So the actually the projection that is made on the basis of which that tag is given, they will not be getting money. The 1,000 crore which is assured for the institutions of Eminent, that will not be given to them. Which is a tag. If they are getting promoted basically through basically the kind of vision that has been projected, I think we should not take so much of objection. Okay, thank you so much. I am and I am assistant governor of Rotary district 3141 and Rotary Club of Mumbai West Coast member bhi hum, aur director of public relations and public image bhi hum. So is project se hum log 4 saal se jude hue hain, Rotary Club of Mumbai West Coast, aur the literacy pure national ek focus hai Rotary ka. और रोटरी का फोकस होने के कारण हम 4 साल से नेशन बिल्डर अवार्ड कर रहे हैं और शिक्षकों को मोटिवेट करने के लिए, उनको प्रोत्साहन देने के लिए हम ये कर रहे हैं. तो हर किसी एम्पावरिंग टीचर इज अ ग्रेट थिंग. इफ यू आर एम्पावरिंग टीचर मींस यू आर एम्पावरिंग नेशन. ओनली टीचर हैज अ कैपेसिटी टू चेंज द सोसाइटी and to change the nation, and Rotary Club and Sanjeevani School is doing the great job, and this award will inspire teacher to do more and to understand the next generation in better way and to save the nation in the better manners. हम ये 4 साल से हम प्रोग्राम कर रहे हैं और शिक्षक देश की जो न्यू है, जो बच्चे हैं, future generation है, उसके लिए शिक्षक कड़ी मेहनत करते हैं लेकिन उनको प्रोत्साहन नहीं मिलता है. तो ये जो नेशन बिल्डर अवार्ड है, इसका नाम नेशन बिल्डर अवार्ड इसलिए रखा है कि टीचर्स आर एक्चुअली बिल्डिंग द नेशन एंड वी आर नेग्लेक्टिंग देम और वी आर नॉट गिविंग इनफ रिकग्निशन. तो उसके लिए ये हमने कल्पना संकल्पना की और 4 साल से हम ये अवार्ड कर रहे हैं. लास्ट 3 ईयर्स वी हैव बीन डूइंग इट ऑन ए रीजनल बेसिस, बट ये साल पहली बार हमने और पैन इंडिया बेसिस पे किया हुआ है. तो इसमें क्राइटेरिया भी हैं, इवेल्युएशन किया गया है. हमारे पास बहुत सारे नॉमिनेशंस आए थे ऑल इंडिया लेवल से, तो उनमें इवेल्युएशन क्राइटेरिया के हिसाब से उनमें उनको सिलेक्शन किया गया नॉमिनेटिंग कमिटी से और इसके बेसिस पे उनको आज अवार्ड्स दे रहे हैं और आगे भी हम लोग ये प्रोजेक्ट करते रहे. और नॉमिनेशंस हम लोग 6 महीने बिफोर द प्रोग्राम, 6 महीने पहले प्रोग्राम से हम लोग मंगाते हैं और नॉमिनेटिंग कमिटी जो है लास्ट 3 मंथ्स दे हैव बीन वर्किंग ऑन दिस और उसके बाद ये सब सिलेक्शंस वगैरह होते हैं. ये हमारे, मुझे ऐसा लगता है कि मीडिया को भी टीचर्स जैसा ही सिचुएशन है मीडिया का भी, कि मीडिया भी बहुत सारा काम, अच्छा अच्छा काम करती है देश के लिए भी. उनका भी बहुत योगदान है, बहुत महत्वपूर्ण योगदान है और मीडिया को भी अवार्ड्स से सम्मानित करना चाहिए. उनको भी मोटिवेशन की ज़रूरत है और मैं डेफिनेटली हमारे क्लब से भी और डिस्ट्रिक्ट एज ए असिस्टेंट गवर्नर फॉर द डिस्ट्रिक्ट ऑफ रोटरी मैं देखूंगा और मैं इससे पब्लिक इमेज में पूरे डिस्ट्रिक्ट देख रहा हूँ. लास्ट 2 साल से पूरे डिस्ट्रिक्ट का पब्लिक इमेज हेड था मैं, एवेन्यू चेयर था. तो उस नाते मैं डिस्ट्रिक्ट गवर्नर से बात करूँगा और कुछ अगर हम अवार्ड सेरेमनी आपके लिए, मीडिया के लिए भी कुछ कर पाए तो कोशिश डेफिनेटली करूँगा इस दिशा में. तो इस अवार्ड को सिर्फ मुंबई में ही किया जा रहा है या फिर भारत के और भी क्षेत्रों में इस तरह की आपकी मुहिम है, और भी जगहों पर इस तरह के प्रोग्राम देखे जा रहे हैं? रोटरी का लिटरेसी मिशन में ये नेशन बिल्डर अवार्ड ऑल ओवर इंडिया का किया जाता है, तो हर डिस्ट्रिक्ट में होता है वो और बहुत सारे क्लब्स करते हैं, लेकिन हमारा क्लब रोटरी क्लब ऑफ मुंबई वेस्ट कोस्ट, इसका ये सिग्नेचर प्रोजेक्ट है. तो ये 4 साल से हम कर रहे हैं लेकिन ये बड़े पैमाने पर हम कर रहे हैं. बाकी बहुत सारे क्लब्स करते हैं लेकिन कभी छोटे पैमाने पे, कोई कभी बड़े पैमाने पे, तो पैन इंडिया बेसिस पे ये होता है. ये बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रोत्साहित चीज है जो ये हमारा रोटरी क्लब ऑफ मुंबई वेस्ट कोस्ट कर रहा है और हमेशा इसने जो है गोरेगांव और मलाड के क्षेत्र में ही जितने भी स्कूल हैं उनके प्राइमरी और सेकेंडरी
शिक्षकों को ये दिया जा रहा था, लेकिन इस साल इस अवार्ड की जो है चीज़ें बहुत बड़े पैमाने पे करते हुए इसे पैन इंडिया लेवल पे ले गया है, और पैन इंडिया लेवल पे करके इसको जैसे राजस्थान है, पंजाब है, दिल्ली है, इन सभी क्षेत्रों से काफ़ी टीचर्स आए हैं और काफ़ी प्रोत्साहित है वो लोग। और हमें इस बात की बहुत खुशी है कि रोटरी क्लब ऑफ मुंबई वेस्ट कोस्ट ने जो अपना पहला चरण पहला पहल ली है उसको बहुत महत्वपूर्ण और बहुत अच्छे तरीके से उसको सफलपूर्वक इसको किया है।